चलो इस शकरगंजे की बंदूक बनाकर उस रूपा की बुढ़ी को सबक सिखाती हूँ। अरे ओ रूपा की बच्ची, चल जल्दी से अपने दोनों हाथ ऊपर कर, नहीं तो तुझे गोली से उड़ा दूंगी। ये देख चंपा की बच्ची, मेरे पास पटाखे वाली बंदूक है। रूपा की बच्ची तू यहीं रुक, मैं अब भी आई। बेटी मेरे लिए जल्दी से एक लकड़ी की बंदूक बना दे। ठीक है माँ, अभी बनाती हूँ। चलो इस लकड़ी के टुकड़े से ही कुछ जुगाड़ करके माँ के लिए अच्छी सी बंदूक तैयार करती हूँ। अरे यार, ये रूपा आंटी को बुढ़ापे में भी चैन नहीं है, जब देखो माँ से लड़ती रहती है। आज तो इस बुढ़िया को अच्छा सबक सिखाना ही होगा। चलो दोस्तों, मेरी बंदूक बनकर तैयार होने वाली है, लेकिन उसे देखने से पहले आप भी अपनी माँ से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ये लो माँ, उस रूपा आंटी को अच्छा सबक सिखाना। अरे ओ रूप की बुढ़ी, आज तो तेरी खैर नहीं।